क्या आपने कभी सोचा है कि क्या होगा अगर हम स्नीजिंग को दबा दे या उसे रोकने की कोशिश करें? सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक स्नीज लगभग 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से रिलीज होती है और आप इसी बात से अंदाजा लगा लो कि जब कोई चीज इतनी स्पीड से मूव कर रही हो तो उसे रोकना कितना खतरनाक हो सकता है। और आपको ये जान भी लेना चाहिए कि जब आप अपने स्नीज को रोकने की कोशिश करते हो तो उससे आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम पर 24 टाइम ज्यादा प्रेशर लगता है, जो मे बी आपके ईयरडम को फाड़ सकता है और आपके आई में मौजूद ब्लड वेसल्स को भी काफी डैमेज कर सकता है। अगर मैं सिंपली बोलूं तो ये कॉमन या फिर डेंजरस इंसिडेंट भी हो सकता है, बट मैं आपको सलाह दूंगा कि कभी भी आप अपनी छींक को कभी भी ना रोको, क्योंकि ये एक तरह से आपको हार्म पहुंचाने वाले हार्मफुल सब्सटेंस को ही बाहर निकालता है। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब करके उस बगल वाले बेल आइकन को भी ऑन कर लेना।